mirror that we face every day in society. So the seed also came from that only. I also, you know, I've grown up in this society, and it's a thing that is prevalent everywhere and in every family, I guess. So that is from where I got this concept and developed it into a script, and finally we are here releasing it. Actually, I have watched this film in Mami long back, and I was extremely, extremely blown away by this film because, of course, the concept is very strong. कि हमारी जो सोसाइटी में हमेशा सफ़ेद रंग या गोरे रंग को कहा जाता है कि सुंदर है, लेकिन सुंदरता की तो कोई परिभाषा नहीं होती है. तो अपना जो इनका कॉन्सेप्ट है वो तो बहुत खूबसूरत ही है, लेकिन जिस तरह से इन्होंने बनाया है इसे, मैंने जब इन्हें देखा था तो मुझे लगा था कि दिस फिल्म इज अहेड ऑफ इट्स टाइम. और अब ये वक्त है जहाँ जो दर्शक हैं, ऑडियंसेज हैं, ये ढूंढ रहे हैं कि पावरफुल कॉन्सेप्ट और स्टोरीज हों. So I feel this is one of the most, you know, powerful story that I have seen lately, and I'm so glad that we are all going to see it together. Yeah. Thank you, I'm glad. So, Akshara जब मेरे पास ये character लेकर के आए थे ये movie, मुझे ना ये instantly I just kind of it just attracted me instantly, and the reason being is because it was so real. This is something which I have faced in my life. Like I come from Lucknow, and it's like, you know, a small town where people, they always pick up because ठीक है रंग दबा हुआ है थोड़ा गोरा हो जाए शादी में प्रॉब्लम आएगी ये आएगी कुछ लगाओ उत्तम लगाओ. Like it's like so much, and I was also a sports person, I was a swimmer, तो वो तो और सब ठीक करते डाल जाता था. तो like my relatives, अरे क्या स्पोर्ट्स करा रहे हो और काली हो जा रही है. तो आई हैड लाइक ब्राइट टीथ ऑन माय ब्लैक फेस. सो ऑल दोस थिंग्स आर सो रियल एंड इट जस्ट इंस्टेंटली टच्ड मी. सो आई जस्ट थॉट ओके आई थिंक यू नो इट नीड्स गट्स, इट नीड्स कन्विक्शन, इट नीड्स लॉट ऑफ यू नो थॉट टू एक्चुअली पिक अ सब्जेक्ट लाइक दिस एंड देन ऑल द थॉट टू प्रेजेंट इट इन एन एंटरटेनिंग वे व्हिच ही हैज सक्सेसफुली मैनेज्ड टू. सो प्रॉब्ली आई थिंक फॉर एन ऑडियंस to go out in theater and watch out for something very entertaining is what this film has. Along with that, it has a very powerful message. So that sums it up, and it was for me a very energetic experience. While I was doing this character, to just be in this character was very draining also, because that was something, every scene was so relatable, which I have got in my life. So even in my acting career, it was also something which I have faced because of my skin complexion, my skin tone. So yeah, I think, you know, kudos to Akshay for bringing this up and then presenting it in such a way. Okay, I don't know. There are so many words that can actually define this. It's outstanding, I will say, outstanding. And I will say, powerful, yes. अरे मैं कैसे खुद कहूँ, मतलब मेरे लिए तो ऑब्वियसली एक शब्द जो कह रहे हो आप, बस मैं यही कहूँगा कि हम सब ने मेहनत की है, सारी टीम ने मेहनत की है. जिस तरीके से फिल्म को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स में रिसीव किया गया था, और जिस तरीके से हमने कुछ फोकस स्क्रीनिंग की यहाँ पे, और वो आम जनता ने जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया, हम बहुत आई थिंक अद्भुत था मेरे लिए वो बात. आई फील आज अगर आपको मेरे से पूछता है, आई डोंट नो, मतलब आई फील बेस्ट कि आई कुड पुल इट ऑफ ऑन दैट. आई थिंक द काइंड ऑफ एनर्जी वी हैव ऑन द सेट्स बिकॉज ऑफ द पीपल एंड द क्रू इन्वॉल्व, आई थिंक इज दैट टीम एफर्ट दैट वी आर हियर टुडे, एंड वट एवर द काइंड ऑफ फिल्म दैट वी हैव मेड फाइनल रिजल्ट इज बिकॉज ऑफ द होल टीम. आई लाइक टू ऐड टू व्हाट ही सेड, इट्स सिंपली बिकॉज एवरी सिंगल पर्सन ऑन द सेट, from the spot boy to the DOP to the director, actors, everybody, the entire crew believed in this concept. So the energy was all there, everybody manifested, so it turned out to be like that. Yeah. So yeah, that's so. But where's your Sulagna? And where's Pinky? Where's Pinky? Sulagna? Pinky is coming to Oh,
my god, she looks really far. She lives in Ugrash. तो बहुत ट्रैफिक आया होगा सब सब क्या बन सकता है ट्रेलर काफ़ी एक्साइटिंग था इसमें देखिए जो ट्रेलर तो बहुत अच्छा है और डेफिनेटली इट्स गोइंग टू बी अ वेरी प्रॉमिसिंग फिल्म बिकॉज कंटेम्प्रेरी ये सब्जेक्ट ये हमेशा जब तक मानवता रहेगी तब तक ये सब्जेक्ट रहेगा So I think that this needs to come out and people see it in good light. That's the best part about it. So I've seen the trailer and I think I love the characters jo bhi dikhaye hain. Without naming people, I just love the characters. I think sabko dekhkar it's not looking like they're actors, they're looking like characters. I love that about the trailer. And of course, Akshay, I have worked with Akshay. So I know him as an actor and I know him as a director. मैं जानती हूँ कि as a director उनका vision क्या है, as an actor उनका passion क्या है. So I'm really, really waiting to see what he's really done of this film and this story and this concept because like I said, I've worked with him and I know what he's capable of. So I'm really, really waiting for this. मैं बहुत खुश हूँ इसलिए क्योंकि आजकल एक ऐसा दौर चल रहा है जहाँ पर सारी फिल्में या बहुत सारी फिल्में OTT पर रिलीज हो रही हैं और पिंकी ब्यूटी पार्लर जैसी फिल्म जो उसने इतने सारे फेस्टिवल्स में बहुत सारे अवार्ड जीते उसे बिग स्क्रीन पर रिलीज होने का एक मौका मिल रहा है वो बहुत अच्छी बात है एंड इट्स अ फैंटास्टिक सब्जेक्ट एंड ऐसी फिल्मों को हर यू नो ऑडियंस आके देखे सबको पर ऐप मीडिया वाले इतना अच्छा कवरेज करेगा वो बहुत अच्छी बात है अच्छे सर जो है आई हैव वर्क विद हिम एज एन एक्टर एंड एज अ डायरेक्टर सो आई लव हिम एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सीइंग दिस फिल्म एंड इट्स लुकिंग सो गुड एंड इट्स अ ग्रेट सब्जेक्ट थैंक यू It's irrelevant. धमाकेदार पिक्चर है धमाकेदार ये बात बिल्कुल राइट है कि मैं ऐसे स्पेशली जब मैं खुद काम में हूँ तो मैं बहुत कम निकलता हूँ बाहर पर मेरी यहाँ आने की वजह ये इंसान है और ये जितना अच्छा एक्टर है जितना अच्छा मेकर है उससे बेहतर इंसान है और मेरे आने की वजह सिर्फ ये अक्षय सबसे पहले मैं ये कहूँगा मैं सर को भी बोल चुका हूँ कि सर मेरे लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है अगर सर की आप जर्नी देखेंगे जिस तरीके से मैंने शुरुआत की और आज एक लीजेंड बन गया तो हमारे लिए मेरे लिए तो बहुत इंस्पिरेशन है और ये इंस्पिरेशन मैं रोज लेता हूँ यू नो मतलब कहीं ना कहीं मैं कहूँ तो ये मतलब एक क्लब वाली जो भूमिका होती है ना तो ये वैसी है कि सर ने बहुत कुछ दिया है जो हमने फिल्मों से लिया और पर्सनली मैंने बहुत कुछ सीखा है सर से इनफैक्ट जब फिल्म की ये रिलीज वगैरह भी होती है तो मैं सबसे पूछता हूँ सर क्या करूँ कैसे करूँ यू नो एंड ही ऑलवेज देयर टू सपोर्ट मी एंड गिव मी ऑलवेज एडवाइसेज जी जेन्युइन एडवाइस मिलना भी बहुत ज़रूरी होता है जो कम मिलता है तो सर से मुझे हमेशा यहाँ से एडवाइस मिली है सो वजह भी बताता हूँ ऐसे वाले दौर में जब हम लोग स्पेक्टेकल की बात कर रहे हैं बड़ी फिल्मों की बात कर रहे हैं एक ब्रांडों की बात कर रहे हैं उधर एक
सोल वाली फिल्म, एक पर्पज वाली फिल्म को लेके आना, ये भी अपने आप में बक्स है। पर ये अटेम्प्ट हमारे यहाँ से होते रहना चाहिए, ये हमेशा से मेरा मानना है। और ये मैं बिल्कुल अपने एक्सपीरियंस से भी बोल सकता हूँ कि जब मैं तनुवाज मैंने पढ़ रहा था तो मुझे भी नहीं पता था वो एक छोटी साइज की फिल्म थी, वो कितनी इम्पॉर्टेंट थी, ये उस वक्त मुझे नहीं महसूस हो रहा था। पर जब वो फिल्म चल गई और किसी वजह से चल गई, मुझे ये समझ में आया कि ना वक्त अपने आप एक रोटेशन के बाद आता है, वो आपको बताता है कि अब थोड़ा सा वक्त बदलेगा। सो अक्षय की ये फिल्म भगवान करे बहुत चले, बट ये इम्पॉर्टेंट फिल्म इसलिए क्योंकि इस साइज की फिल्म का भी ना एक सर्टन एक्सेप्टेंस ऑडियंस की तरफ होना जरूरी है, वो तब तक नहीं होगा जब तक हम ऐसी फिल्में नहीं बने। टैक्स फ्री चीज को तो मैं, क्योंकि जब ये फिल्म बना रहे होंगे उनके मन में ये कभी नहीं होगा कि ये टैक्स फ्री हो जाए, और टैक्स फ्री सामने वालों को लगना चाहिए टैक्स फ्री हो जाए। हमारी तो नीयत फिल्म बनाने की होती है, ऑडियंस तक पहुंचने की होती है, वो टैक्स फ्री पहुंचे या विदाउट टैक्स फ्री पहुंचे। थैंक यू, थैंक यू। सारा फन किया हम सब ने, बहुत अच्छा खाना खाया बनारस में, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आया। और शूटिंग करते वक्त लगा कि हम फैमिली हॉलीडे में थे, थैंक्स टू अक्षय सर, तो ऐसा लगा था कि अब छुट्टी मनाने आए और उसी चक्कर में हमारी फिल्म भी शूट हो गई, तो बहुत अच्छा लगा। ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें मैंने हमेशा बिलीव किया है, आई हैव नेवर एंडोर्स्ड अ फेयरनेस क्रीम एंड आई हैव ऑलवेज बिन शॉक्ड कि लोग लोगों की सुंदरता को उनके स्किन कलर से कंपेयर करते हैं, तो मुझे हमेशा ये शॉकिंग लगता है। एंड मुझे जो लोग सुंदर लगते हैं लोगों को, बाकी लोगों को सुंदर नहीं लगते थे, मैंने ये क्या कन्फ्यूजन है मेरे में, कुछ गड़बड़ है कि दुनिया में, बट जैसा सर ने कहा नज़र का ऑपरेशन हो सकता है, नज़रिया का नहीं, सो वही बात है। खुद पर्सनली मेकअप तो हमको करना ही पड़ता है, वरना आप लोग आएंगे नहीं देखने तो थोड़ा बहुत मेकअप तो स्क्रीन पे करना पड़ता है, पर ब्यूटी प्रोडक्ट्स तो मतलब हम नॉर्मली जो यूज़ करते हैं, बट फेयरनेस क्रीम कोई यूज़ नहीं करता है फॉर श्योर। किस्से तो बहुत सारे, सबसे ज़्यादा क्लोज ये है जब मैंने एक सीन था जिसमें मुझे ठंडाई पीनी थी, वो दिन और आज का दिन है, मैंने ठंडाई कभी नहीं पी, वो पहला दिन था जब मैंने ठंडाई पी थी, और मैंने सात ग्लास ठंडाई पी थी, तो उसके बाद मैंने आज तक ठंडाई नहीं पी। आई थिंक अब टाइम हो गया, आई थिंक वी कैन गो बैक एंड ट्राई ठंडाई वंस मोर। बहुत अच्छा लगा, मतलब जैसे कि देख रहे हैं और बिल्कुल अलग टाइप का ही है, चैलेंजिंग रोल था। बाकी तो आप प्लूटो से पूछो या प्लाटो, कौन सही है बताओ। कॉन्सेप्ट बहुत कमाल का है कि मतलब पहली बार उसने सुनाया, उसने बोला कि पूरी नरेशन देते हैं, उससे पहले तुमको वन लाइन सुनाते हैं, तो जैसे वन लाइन सुनाया तो मैंने कहा डन, नरेशन की जरूरत नहीं है, ऑब्वियसली तुम बहुत अच्छा लिखोगे, बोनी भी है साथ में तो मजा आएगा। सर आपने सर बहुत सारे कैरेक्टर किए, जेन्युइनिटी एकदम जेन्युइन नेचुरल होने के साथ साथ ना वो जो कॉमेडी हम लोग कोई नहीं कर रहे थे, और वो जिसको कहते हैं ना रस निष्पत्ति, वो हो रहा था। और वो जब सारे लाइट मैन और सारे सेटिंग के लोग हंसने लगे ना, तब हम लोग को लगता है कि यार रियल होते हुए भी हम लोग ह्यूमर दे पा रहे हैं, तो ये अलग था, अच्छा था। जो जैसा है वो वैसा ब्यूटीफुल है। तीन शब्द, एंटरटेनिंग है, बट उसके साथ एक ब्यूटीफुल मैसेज भी है, और आप एंगेज रहेंगे थ्रू आउट द फिल्म, आप एंटरटेन रहेंगे, और साथ ही आप घर जाके 100% अपनी फैमिली के साथ ये डिस्कशन ज़रूर करेंगे कि गोरा और काला में फ़र्क करना गलत है। तो यही हम चाहते हैं कि लोग इस बारे में बात करें, और ये चीज़ रेलेवेंट ना रहे ये टॉपिक, और लोग पीपल सी बियॉन्ड स्किन कलर। सर से पूछना पड़ेगा ये सवाल, बट उसके लिए दो महीने लगेंगे, पहले थिएटर आएगी तो आप कहीं नहीं आते, उसके बाद आएगी डेफिनेटली। थैंक यू सो मच एवरीवन, देखे तो बहुत अच्छा लगा। और आपको क्या लगता है ऐसे कॉन्सेप्ट के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे उस मूवी के अंदर?
बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, ज़रूरी कॉन्सेप्ट है समाज के लिए। ये जहीन व्यक्ति हैं तो इन्होंने अच्छा ही लिखा बनाया होगा, हमारे पुराने मित्र हैं, ये हमारे जूनियर हैं, तो मेरी शुभकामनाएं हैं पूरी पिंक की ब्यूटी पार्लर टीम को। थैंक यू सो मच। बाकी देखने के बाद बाकी देखने के बाद फिल्म अच्छी ही होगी।